फ्रेंड्स, मीनाज वेज किचन के आज के इस वीडियो में आयुर्वेदिक टी और काढ़ा बनाएंगे। इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखें, इसमें मैंने कुछ टिप्स दिए हैं। सबसे पहले आयुर्वेदिक टी बनाएंगे। इसे बनाने के लिए एक पैन में 3 कप पानी को गर्म करने रखेंगे। अब इसमें कुटी हुई अदरक डालेंगे। यह हमें ठंड से तो बचाता ही है, पर साथ में पाचन क्रिया को भी ठीक रखता है। अब इसमें इलायची डालेंगे, इससे गले की खराश दूर होती है और खांसी में राहत मिलती है। लेमन ग्रास तनाव और अनिद्रा से मुक्त करता है, इन्हें हाथों से ही तोड़ के डालेंगे। 8 से 10 तुलसी के पत्ते डालेंगे। सर्दी खांसी दूर करने के साथ साथ इनके अनगिनत फायदे हैं। अब इन्हें 4 से 5 मिनट अच्छे से बॉईल करेंगे। बॉईल होके तैयार है। अब इसमें 1/4 टीस्पून चाय पत्ती डालेंगे। चाय पत्ती डाल के फ्लेम ऑफ कर देंगे। इसे बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। ये 2 लोगों के लिए बन के तैयार होती है। हम इसे एक दिन में 1 से 2 बार पी सकते हैं। आयुर्वेदिक टी बॉयल होके तैयार है, इसे छान लेंगे। अब इसमें लेमन जूस डालना है, इससे पाचन शक्ति बढ़ती है। साथ में शहद डालेंगे। गर्म पानी में शहद लेने से सर्दी खांसी को कंट्रोल करता ही है, साथ में वेट लॉस में भी मदद करता है। आयुर्वेदिक टी बन के तैयार है। नींबू की स्लाइस से डेकोरेट करके गरम गरम सर्व करेंगे। अब आयुर्वेदिक काढ़ा बनाएंगे। ठंड के मौसम में अक्सर जुकाम, फीवर और खांसी हो जाती है। ये काढ़ा उससे बचने में मदद करेगा। काढ़ा बनाने के लिए जायफल लेंगे। जायफल बॉडी पेन को कम करता है और इससे नींद भी अच्छी आती है। ये कैंसर जैसी बीमारियों से भी बचाता है। ये बहुत ज़्यादा है, इसका छोटा सा ही टुकड़ा लेंगे। इसके साथ अजवाइन लेंगे। ये अस्थमा और पेट दर्द की समस्या को दूर करती है। 1/2 टीस्पून सौंफ लेंगे। ये अस्थमा और सांस की बीमारी को कंट्रोल करता है। दालचीनी डालेंगे, इसके बहुत से फायदे हैं, इससे बॉडी पेन भी कम होता है। अब इसमें इलायची डालेंगे। ये गले की खराश को दूर करके खांसी से राहत दिलाती है। इसमें काली मिर्च डालेंगे और साथ में लौंग डालेंगे। इन्हें थोड़ा क्रश करेंगे, बहुत ज़्यादा कुटने की ज़रूरत नहीं है। क्रश करके बॉईल करने से काढ़ा में इनका फ्लेवर बहुत अच्छे से आ जाता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। इससे मैं जो भी नया वीडियो डालूंगी वो आपको तुरंत मिलेगा। एक पैन में 3 कप पानी को बॉईल करने रखेंगे। क्रश करके रखे हुए मसालों को डालेंगे। तुलसी के पत्तों को डालेंगे। सर्दी खांसी को कंट्रोल करने के साथ साथ इसके अनगिनत फायदे हैं। 5 मिनट तक इसे अच्छे से बॉईल करेंगे। अब इसमें गुड़ डालेंगे। ये अस्थमा और सांस की बीमारी को तो कंट्रोल करता ही है, इसमें आयरन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये खून बढ़ाने में भी मदद करता है। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए उबालेंगे। सर्दी खांसी, फीवर और बदन दर्द में आप इसे ले सकते हैं, इससे बहुत जल्दी आराम मिलेगा। इसे अच्छे से उबाल लिए हैं, अब इसे छान लेंगे। आयुर्वेदिक काढ़ा तैयार है। ये 2 लोगों के लिए बन के तैयार है। आप इसे 2 लोगों को सर्व कर सकते हैं। आयुर्वेदिक काढ़े की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे प्रेग्नेंट लेडी को नहीं देना चाहिए। आयुर्वेदिक काढ़े को सप्ताह में 2 से 3 बार पी सकते हैं। सर्दी खांसी फीवर होने पर आप उसे दिन में 2 बार पी सकते हैं। आप मेरी इस वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। इससे मैं जो भी नई रेसिपी डालूंगी आपको तुरंत मिलेगी।